अन्नू जी आपके लिए एक शायरी है, जरा ध्यान से सुनिएगा। तन्हा खुद को कभी होने मत देना, अन्नू जी, कि तन्हा खुद को कभी होने मत देना, आंखों को कभी तुम रोने मत देना, रोने मत देना। बहुत खास हो आप मेरे लिए, अन्नू जी, कि बहुत खास हो आप मेरे लिए। इस एहसास को खुद से जुदा होने मत देना, इस एहसास को खुद से जुदा होने मत देना। आई लव यू अन्नू जी।